મારી તમામ માહિતી થી અપડેટ રહેવા માટે જોડાયેલા રહો S9 News સાથે નમસ્કાર દર્શક મિત્રો હું મોનિકા S9 News ચેનલના ડોક્ટર શો કાર્યક્રમમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું તમે સૌ કોઈ આ કાર્યક્રમનો હેતુ જાણો છો છો આ કાર્યક્રમમાં અમે શહેરના અલગ અલગ તબીબી સાથે તમારી મુલાકાત કરાવીએ છીએ કે જેઓ તમારા આરોગ્યને લગતા પ્રશ્નોના તમને અહીંથી જવાબ આપે છે કારણ કે કહેવત છે કે પહેલું સુખ તે જાતે નરિયા જાણીતા યુરોલોજીસ્ટ છે અને હાલમાં વેસુમાં તેમની પ્રી મલ્ટીસ્પેશિયાલિટી હોસ્પિટલ આવી છે કે જ્યાંથી તેઓ જે દર્દીઓ છે તેમની સારવાર કરી રહ્યા છેલ્લા બાવીસ વર્ષથી જેઓ આ ક્ષેત્રમાં કાર્યરત છે

और जर्मनी से हुआ है और मैंने यूके ऑस्ट्रेलिया और इंडिया में काम किया हुआ अच्छा सर हम में यह भी बता दीजिए कि जब आप अठारह साल बाहर रहे इंडिया से बाहर रहे सूरत, आ, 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 स्पेशली, सूरत आने का पर्पोज आपका क्या था सूरत आने का पर्पज तो मेरी वाइफ क्योंकि गुजराती है तो, और सूरती है तो उसके चलते हमने जब इंडिया वापस आने का प्लान किया था तो सूरत हमने डिसाइड किया था अच्छा सर अब जब जिस टॉपिक के लिए हम आज आप इस के जरिए आपके साथ जुड़े हैं तो उसके बारे में ही जानना चाहेंगे मेरा सबसे पहला सवाल आपके लिए ये रहेगा कि ये प्रोस्टेट क्या है और शरीर में कहा में आता है प्रोस्टेट एक ग्रंथि रहती है जो हमारे शरीर में हमारा जो ब्लैडर मतलब मूत्राशय रहता है जहाँ पे हमारा यूरिन स्टोर होता है उसके नीचे रहती है और जो हमारी यूरिन की नली जो रहती है वो ब्लैडर में से निकल के प्रोस्टेट के अंदर से जाती है अच्छा सर अलमी में देखा जाए कि प्रोस्टेट रिलेटेड कई बीमारियां बढ़ गई है कौन सी कौन सी बीमारियां हो रही है प्रोस्टेट रिलेटेड मल्टीपल प्रॉब्लम्स रहते हैं जैसे कि प्रोस्टेट बढ़ जाता है साइज में तो ऑफ प्रोस्टेट बोलते हैं उसको उसकी वजह से यूरिन करने में दिक्कतें आती है लोगों को जैसे कि यूरिन अटक अटक के आना फ्लो कम हो जाना या यूरिन करने के लिए जोर लगाना या ब्लैडर पूरी तरह से खाली नहीं होना फिर प्रोस्टेट में प्रोस्टेट कैंसर भी हो सकता है फिर प्रोस्टेटाइटिस रहता है जिसमें प्रोस्टेट में इन्फेक्शन या तो इन्फ्लेमेशन होता है उसकी वजह से भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं लोगों को प्रोस्टेट में कभी कभी पथरी भी हो जाती है तो ऐसे मल्टीपल प्रॉब्लम्स प्रोस्टेट में हो सकते हैं अच्छा कई बार हम ऐसा जानते हैं कि भाई आप हम भारत की बात करें तो यहाँ पे हेल्थ के लिए इतना अवेयरनेस नहीं है आपको ऐसा लगता है कि प्रोस्टेट के जो जितने रोग है आप जो बता रहे हैं उसके बारे में भी इतना अवेयरनेस है पर्टिकुलरली प्रोस्टेट कैंसर और प्रोस्टेटाइटिस के बारे में बहुत कम अवेयरनेस है भारत में क्योंकि जब मैं यूके या ऑस्ट्रेलिया में प्रैक्टिस कर रहा था तो वहाँ पे मैंने देखा था कि uh, जो जनरल प्रैक्टिशनर्स है वो पेशेंट्स को आफ्टर एज ऑफ फिफ्टी एवरी ईयर पी करके एक ब्लड टेस्ट रहता है वो करते थे फिर पी में ज़रा भी चेंजेस मिले तो फिर यूरोलॉजिस्ट को रिफ़र करते थे अपने यहाँ पे बहुत सारे लोगों का पी बहुत बार होता ही नहीं है उसके बारे में लोगों को पता नहीं रहता है फिर कभी कभी ऐसे होता है कि बहुत टाइम बाद भी ऐसे करते अचानक से बहुत बड़ा हुआ दिखता है यूके की मैं बात करूं तो लगभग 85 परसेंट जो पेशेंट्स कैंसर से प्रेजेंट होते थे वो अर्ली स्टेज में प्रेजेंट होते थे और उसका उल्टा हमारे यहाँ पे हमारे यहाँ पे लेट स्टेज में मैक्सिमम लोग प्रेजेंट होते अर्ली स्टेज में बहुत कम लोग प्रेजेंट होते तो उसके हिसाब से भी ट्रीटमेंट होता है उनका अच्छा जिस तरह से आपने बताया अवेयरनेस नहीं है, हमें बहुत लेट पता चलता है। तो मे हमारे, हमारे तो भी हो सकता है ऐसी कोई बीमारी हमें है बहुत बार सिम्टम्स नहीं भी आते है ये बीमारी में इसीलिए पी जो ब्लड टेस्ट में बोल रहा था वो बहुत जरूरी रहता है कि आफ्टर एज ऑफ फिफ्टी या तो किसी किसी को जिसको फैमिली हिस्ट्री प्रोस्टेट कैंसर का जैसे किसी के फादर को हुआ था या कि ब्रदर को हुआ था तो उनमें फोर्टी ईयर्स के बाद एवरी ईयर पी करना चाहिए तो ये पी अगर बढ़ा हुआ मिला तो हमें इंडिकेशन मिलता है कि शायद प्रोस्टेट कैंसर हो सकता है या फिर कभी कभी बिना इन इन्लाजमेंट में जो प्रॉब्लम्स आते हैं प्रोस्टेट के वही प्रेजेंटिंग सिम्टम्स भी रहते हैं प्रोस्टेट कैंसर में जैसे कि जोर लगाना फिर धार कम होना जैसे यूरिन का फ्लो कम होना हेजिटेंसी मतलब अटक अटक के आना और पूरी तरह से खाली नहीं होना अगर एडवांस स्टेज में प्रोस्टेट कैंसर डिटेक्ट होता है, तो है सर तो आप पी एस ए के बारे में ज्यादा भार दे रहे ये पीएसए क्या है आप ये हमें समझाइए ये।, ये एक सिंपल ब्लड टेस्ट रहता है इसको हम प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन बोलते हैं एक एंजाइम रहता है प्रोस्टेट के अंदर जो इवन तो प्रोस्टेट कैंसर स्पेसिफिक नहीं रहता लेकिन प्रोस्टेट स्पेसिफिक रहता है और कैंसर में ये बढ़ जाता है तो हमें एक इंडिकेशन मिलता है ये ब्लड टेस्ट हम करते हैं और वो पर्टिकुलर लेवल से बढ़ा हुआ है आगे क्योंकि एज स्पेसिफिक भी रेंज रहती है उसकी तो पर्टिकुलर एज में इतना प्रोस्टेट मतलब पीए से होना चाहिए उसके अगर ऊपर चला गया है तो प्रोस्टेट कैंसर की संभावना होती है तो फिर इन्वेस्टिगेशन ट्रिगर होते हैं और हम इन्वेस्टिगेट करके पता कर सकते हैं कि प्रोस्टेट कैंसर है कि है नहीं है सर आपने अठारह साल बाहर प्रैक्टिस की है और बाकी के साल आप इंडिया में रहे तो दोनों में आ, क्या फर्क लग रहा है वहां का माहौल कैसा लग रहा है यहाँ का माहौल कैसा लग रहा है जैसे पेशेंट को आप मिल रहे हैं कुछ कुछ चीजें पॉजिटिव है कुछ कुछ नेगेटिव भी है तो जैसे वहां के माहौल में मैक्सिमम लोगों को अवेयरनेस काफी रहता था ये प्रोस्टेट के बारे में या पी के बारे में प्रोस्टेट कैंसर के बारे में और उनमें एक ये रहता था जुनून रहता था कि कोई प्रॉब्लम है तो हमें वो डायग्नोस होना है और उसका ट्रीटमेंट कराना है वो चीज़ यहाँ पे थोड़ी कम दिखाई देती है जैसे कि फॉर एग्जाम्पल किसी का पी एस बढ़ा हुआ है तो मैं किसी को एडवाइस करूँगी अभी हमें एम का स्कैन करना पड़ेगा प्रोसेट की बायोसिस करनी पड़ेगी तो बहुत बार कॉमनली लोग पूछते हैं अगर कैंसर निकला तो, तो ये बहुत कॉमनली क्वेश्चन में फेस करता हूँ लेकिन कैंसर निकला तो अगर निकलना है तो निकलना ही चाहिए ना हमें पता चलना चाहिए तो ही ट्रीटमेंट होगा तो बहुत बार ऐसे पेशेंट्स वापस आते भी नहीं मिलने को तो ये एक डिफरेंस मैंने पाया है तो अवेयरनेस कम है कभी कभी खुद को इन्वेस्टिगेट करने की जो एक ये रहती है चाहत रहती है वो भी कम दिखती है मनी मैटर ऑब्वियसली रहता ही है इसमें लेकिन ये एजुकेशन वगैरह का थोड़ा फर्क पड़ जाता है आ, uh, साथ में हमें ये भी बताइए कि आ, uh, जिस तरह से हम हमेशा चाहते हैं कि भाई ये रोग हो गया तो हमें ये सिम्टम्स दिखे पर ये रोग हमें हो ही ना उसके लिए क्या हमें ध्यान रखना चाहिए वेल well, जनरली कैसे है कि प्रोस्टेट कैंसर या प्रोस्टेट का एनलाजमेंट बिना इन एनलाजमेंट भी जो है वो एज के साथ होता है तो बहुत बार हम उसको नहीं रोक पाते हैं अगर होना है तो लेकिन जैसे हेल्दी डाइट रखना या ओबेसिटी ना होने देना वजन ना बढ़ने देना रेगुलर एक्सरसाइज करना ये चीजों से हम ये चीजों को टाल सकते हैं थोड़ा आ, साथ में हम देखते हैं कि जिस तरह से आपने यहाँ पे आने के बाद कई ऐसे पेशेंट आपसे जुड़े हैं ऐसा कोई स्पेशल पेशेंट का केस जो हमारे दर्शकों के साथ आप शेयर करना चाहेंगे जी आ, ये एक अलग टॉपिक है प्रोसेटाइटिस जिसमें प्रोसेट में इन्फेक्शन या इन्फ्लमेशन होता है और बहुत बार मैंने देखा है कि बहुत लोगों को पता नहीं रहता उसका क्या ट्रीटमेंट होना चाहिए करना चाहिए तो पेशेंट्स वन डॉक्टर टू अनदर डॉक्टर बहुत बार जाते रहते हैं uh, और सफर होते रहते हैं ये प्रॉब्लम से तो ऐसे ही एक uh, मेरे पास पेशेंट आए थे लखनऊ से uh, वो मिलिट्री में ऑफिसर थे यंग विद uh, प्रोसेटाइटिस सिमिलरली एक uh, नेपाल से भी आए थे एक सीनियर डॉक्टर थे नेपाल के उनको भी प्रोस्टेटाइटिस का प्रॉब्लम था वो भी मुंबई पूना फिर पटना काठमांडू सब जगह ट्रीटमेंट करा के आए थे तो प्रोस्टेटाइटिस एक ऐसी चीज़ है जो पेशेंट को बहुत डेबिलिटेटिंग सिम्टम्स देती है जैसे कि बार बार जलन होते रहना यूरिन में पेन होते रहना बैक पैसेज में पेन होते रहना और प्रॉब्लम्स चलते ही रहते हैं कि पेशेंट बहुत परेशान हो जाता है इसके चलते अभी भी मुझे दिल्ली से फोन आते हैं यूपी से यहाँ वहाँ से काफी जगह से फोन आते हैं जिनको प्रोसेटाइटिस रहता है उनको कि हमने ये ट्रीटमेंट करवाया या वो ट्रीटमेंट करवाया लेकिन फर्क नहीं पड़ा तो मैं कुछ कुछ अलग चीजें करता हूँ प्रोस्टाइटिस के लिए जैसे कि मैं अंडर एनाशिया प्रोसेटिक मसाज करता हूँ जिससे जो एक फिल्म रहती है बैक्टीरियाज बनाते बायोफिल्म वो ब्रेक हो जाती है तो एंटीबायोटिक्स पेनिट्रेट कर पाते हैं उसके और भी फायदे होते हैं फिर मैं प्रोस्टेट में बोटॉक्स इंजेक्शन डालता हूँ वो आ, शायद मैं अकेला हो सकता हूँ मुझे पता नहीं है लेकिन इंडिया में मैं करता हूँ ये चीज़ और मेरे पास बहुत सारी जगह से पेशेंट आते हैं इस चीज़ें कराने के लिए तो प्रोस्टेटाइटिस का एक स्ट्रीमलाइन ट्रीटमेंट मैं ऑफर करता हूँ मेरे पेशेंट्स को और काफ़ी अच्छी सक्सेस स्टोरीज भी है जैसे लखनऊ वाले पेशेंट है नेपाल के पेशेंट है या महाराष्ट्र से पेशेंट आए थे एक दो तो वो अच्छे हो गए प्रोस्टेटाइटिस में से अच्छा आ, तो जिस तरह से आप बता रहे हैं आपने जिस तरह से बताया कि भाई प्रोस्टेट कहाँ होता है उसके जुड़ी उसके साथ जुड़ी सी कौन सी कौन बीमारी हो सकती है उसके बारे में उसके कई सुझाव आपने हमने दिए अगर किसी को आपसे जुड़ना है आपका कॉन्टेक्ट करना है तो वो आप लोग आपको कैसे मिल सकते हैं Uh, वो लोग हमें प्रिश मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल में फोन भी कर सकते हैं जैसे uh, या हमारी वेबसाइट्स को भी विजिट कर सकते हैं मेरा भी अपना वेबसाइट है प्रिश मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल का भी अपना वेबसाइट है हमारे सोशल uh, नेटवर्क में भी पेजेस है तो वहां से भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं तो सर uh, अगर कोई पेशेंट कोई आपसे जुड़ना चाहे तो उनके लिए कोई कॉन्टेक्ट नंबर आप देना चाहेंगे जी uh, वो मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं सेवन 004280. मैं फिर से रिपीट करता हूँ जीरो जीरो फोर टू एट जीरो अच्छा और साथ में आपके अस्पताल का पूरा एड्रेस भी बता दीजिए जरा हमारे हॉस्पिटल का नाम है प्रिश मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल एंड सेंटर फॉर यूरो केयर किडनी एंड प्रोस्टेट ये वीआईपी रोड पे वेसू एरिया में स्थित है विजय सेल्स के बाजू में है व्हाइट हाउस करके बिल्डिंग है उसमें स्पेशलिटी हॉस्पिटल लोकेटेड है कोई मैसेज देना चाहेंगे आप लास्ट में आ, लास्ट में मैं यही बोलूंगा कि आप कभी भी अपने प्रोस्टेट को या प्रोस्टेट रिलेटेड सिम्टम्स को इग्नोर ना करें पर्टिकुलरली uh, आप पीएसए जो सिंपल ब्लड टेस्ट है उसके ऊपर भी ध्यान दें और रेगुलरली पीएसए टेस्ट कराते जाए हर साल में एक ही बार आपको करना है तो वो करें अपने वॉटर uh, इंटेक के ऊपर भी ध्यान दें कि इनफ वॉटर इंटेक रखे जैसे ढाई लीटर से तीन लीटर रखे जिससे यूरिन एकदम क्लियर रहे और यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम्स कम रहे एक्सरसाइज करें और ओबिसिटी को अवॉइड करें તો દર્શક મિત્રો એસ નાઇન ન્યૂઝ ચેનલના ડોક્ટર શો કાર્યક્રમમાં આજે જોડાયા હતા આપણે યુરોલોજીસ્ટ કે જેઓ બહાર સ્ટડી કર્યું બહાર ભણ્યા ભાર વર્ષ બહાર સેવા આપી અને ત્યારબાદ તેઓ સ્પેશિયલી પોતાની ધરતીમાંની સેવા કરવા માટે ભારત પાછા ફર્યા અને તેમાં પણ ત્યારે જ્યારે તેમણે સુરતને પોતાની કર્મભૂમિ બનાવી અને સુરતની વેસુ રોડ સ્થિત આજે તેમની મલ્ટી સ્પેશિયાલિટી હોસ્પિટલ છે પ્રી મલ્ટીસ્પેશિયાલિટી હોસ્પિટલ કે જ્યાં તેઓ હાલમાં સારવાર આપી રહ્યા છે હું પણ એક વખત તમે નો નંબર રિપીટ કરી જાઉં છું કદાચ તમે નોટ કરવાનો રહી ગયો હોય હોલ તો ફરી એકવાર તેમનો નંબર રિપીટ કરું છું 7486004280 તમે ચોક્કસ આ નંબર પર સંપર્ક કરી શકો છો તમારી એપોઇન્ટમેન્ટ લઈ શકો છો તમને મુજોતા કોઈ પણ પ્રશ્નો હોય તો ચોક્કસ તમે અહીંથી અહીં આવી શકો છો અને તમારી સમસ્યાનું સમાધાન અહીંથી મેળવી શકો તો હાલ મા તો રજા લઈએ ફરી મળીશું એક નવા જ તબીબ સાથે કેમ છો દીરેજા આપસો નમસ્કાર हमारी तमाम माहिती थी, थी अपडेट रहें माटे टी चूड़ा लड़ा हो न्यूज़ साथे